टाटा नैनो और एमजी कॉमेट का साइज बिल्कुल सेम है और दोनों दिखने में भी काफी सिमिलर लगती है, लेकिन एक तरफ 1 लाख वाली टाटा नैनो बुरी तरह फेल हो गई और दूसरी तरफ 8-9 लाख में आने वाली एमजी कॉमेट को हर कोई खरीद रहा है। आखिर एमजी वालों ने ऐसा क्या कर दिया जो टाटा नहीं कर पाया? देखो यहाँ फर्क है ब्रांड पोजिशनिंग का। टाटा ने नैनो को एज अ वर्ल्ड्स चीपेस्ट कार लॉन्च किया था, लेकिन वही एमजी को एक स्मार्ट कॉम्पैक्ट ईवी बोलकर लॉन्च किया गया था, जिससे कस्टमर्स को सोसाइटी में इंफीरियर फील ना हो। ऑल्सो इस कार को सिर्फ वही लोग खरीद रहे हैं जिनके पास ऑलरेडी एक कार है और जिन्हें एक छोटी कार चाहिए आसपास जाने के लिए। एमजी कॉमेट एक चार्ज पर 230 किलोमीटर चल सकती है और इसमें काफी सारे फीचर्स मिलते हैं। वैसे आपको नैनो पसंद है या फिर एमजी कॉमेट, मुझे कमेंट करके बताओ और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।